साउंड सेंसर, इसके द्वारा हम बनाएंगे कोई भी जो आवाज आएगी, आवाज आने पे ये साउंड सेंसर सेंस करेगा। उसके बाद इसकी लाइट जलेगी, जो इसमें अंदर लाइट दी हुई है। एक लाइट तो जलेगी जब हम इसको पावर देंगे तब भी जलेगी उसकी, और तब जब ये साउंड सेंस करेगा कोई भी बाहर की साउंड, तो उस बाहर की साउंड सेंस करके ये लाइट जलेगी। और इससे एक बाहर आउटपुट जो ये करंट देगा, आउटपुट से हम बाहर की एलईडी भी जला सकते हैं, जैसे मैंने इसमें बनाया हुआ है ये इस तरह से। देखो अभी मैं बना के भी दिखाऊंगा, ये बना हुआ पहले। हेलो, ये लगाने इसको, ये निकल गया। बोलना है यहाँ पे हेलो हेलो हेलो। देखो ये बोल रहा ना, उस तरह से ही इसमें बन के दिखाएंगे। अब मैं बता रहा हूँ इसमें क्या क्या जोड़ेंगे। देखो ये जो है दो जो पॉइंट है ऊपर वाले, इसमें हम बैटरी के लगाएंगे करंट। ऊपर वाला पॉजिटिव है, नीचे वाला नेगेटिव, और तीसरे वाला जो है आउटपुट है इसकी, जो आउटपुट जब साउंड सेंस करेगा तो ये बाहर एनर्जी देगा। ठीक है, तो इसको बनाना सीखेंगे। इसमें ये साउंड सेंसर हो गया, ये हमारे पास जो है ये तो जम्पर वायर हो गए, और इसको ये रोड, ये जम्पर वायर्स है, ये बैटरी हो गई, स्विच, इनकी सहायता से हम इसको बनाएंगे अब। ठीक है ना, तो उसके लिए हमारे पास ये बना हुआ तो है पहले से, लेकिन मैं दूसरा भी बना के दिखा रहा हूँ। दो तार हम ये बैटरी के लेंगे इसमें रेड वाला ये पॉजिटिव लगा दिया, ये नेगेटिव पे लगा दिया। ठीक है, और इनको बैटरी को पॉजिटिव में, ये नेगेटिव में रोक लेना। स्विच लगा रहे हैं हमने, ये लिया पेस्ट, सोल्डरिंग पेस्ट और सोल्डरिंग वायर, और यहाँ पे लगा दिया। तो इसमें हम कनेक्शन कर रहे हैं स्विच के बैटरी के साथ में। ठीक है, अब दूसरे स्विच, पर थोड़ा रोक के कर लेना। अब इसमें जुड़ गया। इसको अब तो नहीं जोड़ना था, कोई भी स्विच ही तो जोड़ना था एक बार, है ना। हटाना है, बट एक दोनों में लग गया क्या वो? रुक जाओ, एक चीज बताओ, इसमें ये कहाँ लगा? हट गया तार इसका। किसमें लगाएंगे? ये प्लस वाला है ना, और ये नेगेटिव वाला। अब इसमें एक लाइट नहीं लगा है सर, लाइट चली गई नहीं, पावर चली गई ना अब इसमें। सर लाइट लाया थे लाइट मेरे जेब में है क्या? अरे एक पॉजिटिव में लगनी थी, नेगेटिव में, पॉजिटिव में लगनी। हेलो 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 हेलो, ये चल रही क्या? ये चल रही क्या? प्रकार भूल गए हम। हेलो सर, ये तो क्या? इसकी रेंज को कम बढ़ा देंगे, जो ये सेंस करे। देखो यहाँ पे कर दिया तो सेंस कर रहा, बहुत हल्की आवाज को। यहाँ पे बस जब ये बंद हो जाए लाइट, बस वहीं पे छोड़ देंगे। हेलो, अब चल रही है। हमारी लाइट नहीं जली, तो लाइट के कनेक्शन शायद उल्टे हो गए हैं। हाँ, हेलो हेलो हेलो, जल रही है।
इनके बंद कर दो। देखो अब इसके कनेक्शन यहाँ से पावर आ रही है, जो बाहर की आउटपुट है, आउटपुट हमने यहाँ एलईडी में दे दी, हेलो हेलो एलईडी के नेगेटिव पे, और यहाँ एलईडी पॉजिटिव से जुड़ी हुई है। हेलो हेलो जब भी हम सेंस करेगा हेलो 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 हेलो, ठीक है, सेंस कर रहा है। देखो ये लाइट जल रही है, बाहर की एलईडी भी जल रही है। हमारे पास 2 मॉडल तैयार है, देखो 2 मॉडल तैयार है ना। हेलो हेलो हेलो। इधर वाला ये पॉजिटिव टर्मिनल है, बीच का ग्राउंड है, ठीक है, ये आउटपुट है, ठीक। तो इसमें पॉजिटिव वाला कनेक्ट कर दिया, ये साउंड सेंसर है हमारा, पॉजिटिव कनेक्ट कर दिया इसमें, और ये नेगेटिव। पावर भी यहाँ पे लगा दिए, यहाँ हमने बैटरी के लगा दिया पॉजिटिव पॉजिटिव में और नेगेटिव नेगेटिव में लगा दिया। ये स्विच भी लगा रखा है इसमें, स्विच को बंद कर सकते हैं, चल सकते, देखो चल गया है ना। अब ये बाहर जो एक जो आउटपुट है इसकी एलईडी, आउटपुट एलईडी है, एक सेकंड थर्ड वाली आउटपुट यहाँ पे लगाएंगे, इससे आउटपुट वो इसका एलईडी का बाहर जो आउटपुट वाली एलईडी है उसमें पॉजिटिव तो इधर कनेक्ट कर दिया इससे, और इसका नेगेटिव आउटपुट से कर दिया, ठीक है। आप देखना इसको जब हम चलाएंगे, ऑन करते हैं। बोलना भाई, हेलो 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 चल रहा है, हेलो, ठीक है। अब जो है हमारे उच्च प्राथमिक विद्यालय टांडी के बच्चे साउंड सेंसर बना के दिखाएंगे। ये बच्चे खड़े हुए हैं इधर, ये सभी साउंड सेंसर बनाएंगे। जाओ। ये हम इसमें माइनस के उसमें लगाते हैं, ये प्लस के में, ये प्लस के में, ये हम प्लस के में लगाते हैं। ये कौन सा मेरा होगा? तो प्लस की हाँ बैटरी की लगा दिया हमने, ये कोई बैटरी लगाने, बैटरी का तार लगा दिया, बैटरी की इधर है ना, एक तार का सप्लाई वाला सप्लाई इधर लगाऊं। देखो बैटरी के अब सही लग गई ना, करंट आ गया अब हमारे। कहीं भी लगा दो भाई, बता दे कल में लगा तो माइनस कोई चल देखिए देखिए भाई हेलो हेलो बाहर गुल के इसको एलईडी को इस वाले में यही बोलते हैं। तो ये आना वो तो कर रखिए। ये हमारा बनकर तैयार हो चुका है। हेलो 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 हेलो, साउंड सेंसर बहुत अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है ना। हेलो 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 हेलो, अच्छे से काम कर रहा है। हेलो हेलो देखो हेलो, काम करते हुए इसमें फोटो खींचो। हेलो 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 हेलो, स्पीकर वगैरह ये भी अगर लाइट की जगह पे इस्तेमाल करेंगे ना तब भी। हेलो हेलो सेंसर देखो काम करेगा कैसे। हेलो बोलना इसमें बेटा। हेलो हेलो, देखो एलईडी लाइट जल रही है ना, हेलो हेलो जल रही है वाली लाइट। हेलो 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 हेलो
हेलो।